टॉप 3 अमेजिंग फैक्ट नंबर 1। तो क्या आपको पता है कि हमें छींक क्या होता है? तो सिक्स साइंस के मुताबिक छींक है इतना महज शरीर का रिफ्लेक्स एक्शन हो जिस पर हमारा कोई जोर या दबाव नहीं, क्योंकि नाक के अंदर एक मयक से झिल्ली होती है। इसे मतलब दूसरे शब्दों में समझे तो एक नाक के अंदर मेम्ब्रेन होती है और उस मेम्ब्रेन में खुजलाहट की वजह से हमें नर्वस में सूजन आने की वजह से खुजलाहट होती है और इसमें हमें छींक आ जाती है। नंबर 2, मृत्यु के बाद किसी के कपड़ों को क्यों जलाता है? क्या आपको पता है? तो वैसे हिंदू धर्म में मृत्यु के बाद मृत के कपड़ों को जलाना महज पारिवारिक रीति रिवाज नहीं कि जलाना पारंपरिक रीति रिवाज होता है। इसके पीछे साइंस का मुताबिक अगर माना जाए तो साइंस के मुताबिक यानी कि जब आदमी ज़िंदा होता है तो उसके लाखों छोटे छोटे बैक्टीरियाज होते हैं जो कपड़ों में भी रह जाते हैं, वो छिप जाते हैं और इससे जीवाणु को अगर आप में मतलब नाश करने के लिए और मरने के बाद अगर जीवाणु अपने चपेट में लेते हैं इस बॉडी को जो मर जाता है, और इसीलिए अगर कपड़ों को ना जलाया जाए तो लोगों को हानि पहुंचा सकते हैं। इसलिए कपड़ों को जलाना साइंस की दुनिया में माना जाता है। और कफन हमेशा सफ़ेद ही क्यों होते हैं और कलर में भी तो हो सकते हैं? तो क्या आपको पता है कि कफन का सफ़ेद रंग होना क्या होता है? तो कफन का रंग सफ़ेद इसलिए होता है क्योंकि वो सादगी का प्रतीक माना जाता है और सात्विकता और निष्कलंकता का सादगी का प्रतीक होता है, यानी कि वो शांति का प्रतीक भी माना जाता है। इसलिए शांत अगर यूनिक कलर होता है तो लोगों को अट्रैक्टिव लगता है। ऐसे में आज मतलब इमोशनल को भी कंट्रोल करता है। ऐसे में सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक मानते हुए इसका मिश्रण सफ़ेद ही यानी कि सारे रंगों का मिश्रण भी सफ़ेद ही माना, इसलिए सब मतलब सफ़ेद ही कफन को रखा गया है। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहे। थैंक्स फॉर न्यू अमेजिंग फैक्ट।